हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और साथ में बेल आइकन को दबाएं। आइए दोस्तों, आज मैं आपको बताता हूँ एंटीवायरस के बारे में। एंटीवायरस बहुत ही ज़रूरी है सभी एंड्रॉयड फ़ोन में। मोबाइल सिक्योरिटी के लिए एंड्रॉयड बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले दोस्तों प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद गूगल पे सर्च में लिखते हैं फ्री एंटीवायरस फॉर एंड्रॉयड। ये सभी एंटीवायरस हैं। कैस्पर स्काई एंटीवायरस, वायरस क्लीनर एंड ये एंटीवायरस मोबाइल सिक्योरिटी के खेल का है। इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। एंटीवायरस एंड मोबाइल सिक्योरिटीज, ये देखिए फ्रेंड्स, इंस्टॉल हो रहा है। दोस्तों, जो हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो नीचे लाल अक्षर में लिखे हुए सब्सक्राइब बटन को दबाएं। ये एंटीवायरस इंस्टॉल हो रहा है अभी। इसे ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पे कोई फिल्म मोबाइल सिक्योरिटी एंड यूजर लाइसेंस एग्रीमेंट वगैरह है, तो इसे यहाँ पे टिक मार्क है, ऑलरेडी है, तो इसे एग्री कर देते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ फ्रेंड्स, ये प्लीज ग्रांट परमिशन फॉर एक्टिवेशन, फ़ोन परमिशन इज रिक्वायर्ड, ग्रांट एक्सेस, और यहाँ पे इसे अलाउ कर देते हैं। लाइसेंस एक्टिवेशन, अभी एक्टिवेशन है। कंटिन्यू विद फ्री कर देते हैं। यहाँ पे 3 ऑप्शन है, आई हैव ए लाइसेंस, अपग्रेड टू प्रो, और यहाँ पे लिखा हुआ है ऊपर कंटिन्यू विद फ्री। फिल मोबाइल सिक्योरिटी को कंटिन्यू विद फ्री, यहाँ पे नीचे आ जाते हैं। ये स्किप कर देते हैं इसे, स्किप। ये आ गया फ्रेंड्स, फिल्म एंटीवायरस इंस्टॉल हो चुका है। स्टार्ट द स्क्रीन टू सिक्योर योर मोबाइल फ्रॉम थ्रेड्स, टैप स्क्रीन टू स्कैन नाउ। स्कैन कर देते हैं यहाँ पे। अभी स्कैनिंग स्टार्ट हो चुकी है फ्रेंड्स। इसे कंप्लीट होने दें, बीच में ना रोकें। बीच में रोकने से आपका वायरस रह जाता है, मोबाइल को अच्छी तरह साफ़ नहीं कर पाता। ये सभी वायरस को ये साफ़ कर देता है। दोस्तों, जो हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो को नीचे लाल अक्षरों में लिखे हुए सब्सक्राइब बटन को दबाएं और साथ में बेल आइकन को दबाएं, ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले देख सकें। और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, थोड़ी देर में स्कैनिंग कंप्लीट हो जाती है, तब दिखाता हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, स्कैनिंग कंप्लीट हो चुकी है। डिवाइस इज नॉट सिक्योर, थ्रेड्स डिटेक्टेड है। वेरीफाई थ्रेड्स कहते हैं यहाँ पे। अनइंस्टॉल कर देते हैं वायरस इसके अंदर। अनइंस्टॉल हो चुका है फ्रेंड्स। अब वायरस फ़ोन का निकल चुका है। तो ऐसे ही टाइम के हिसाब से ऐसे वायरस निकालते रहना चाहिए। ये देखिए, थ्रेड्स डिटेक्टेड, वन पे you need to allow quick fill app to auto start। यहाँ ओके कर देते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए, फ़ोन क्लियर हो चुका है। थैंक यू वेरी मच फ्रेंड्स। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें।